नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल प्राचीन रामबाण नुस्खों में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं खांसी का घरेलू उपचार। दोस्तों, बरसात का मौसम चल रहा है और हम में से सभी को, बहुत से लोगों को खांसी की समस्या आमतौर पर लगी हुई है। खांसी आने से बहुत परेशानियां होती हैं, तो इससे निजात पाने के लिए मैं आपके लिए लेकर आया हूं कुछ घरेलू और आसान उपाय, जिनकी मदद से आप खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुछ घरेलू उपचार के बारे में। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं आपके दोस्त और रिश्तेदार भी स्वस्थ रहें, तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी उनके साथ लाइक करें, शेयर करें और हमारी सदस्यता लेना ना भूलें, जिससे कि आपको रोज नए नए वीडियो आप तक आते रहें और आप उनसे उनका फायदा उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुछ घरेलू उपचार के बारे में। इसका खांसी का पहला घरेलू उपचार है 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद एवं चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी में फायदा होता है और खांसी जल्दी दूर हो जाती है। इसका खांसी का दूसरा उपचार है 1 चम्मच शहद में 1 चम्मच शहद के साथ पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से खांसी में फायदा होता है और खांसी जल्द ही दूर हो जाती है। खांसी का घरेलू तीसरा उपचार है 1 बड़ा चम्मच अजवाइन के पत्ते का रस एवं हल्दी मिलाकर गर्म कर लें, फिर उसे ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद शहद मिलाकर पीने से खांसी में फायदा होता है और खांसी जल्द ही दूर हो जाती है। खांसी का चौथा उपचार है भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी गायब हो जाती है। दोस्तों, ये मेरे 4 बताए गए घरेलू उपचार, यदि आप इनको करते हैं तो आपकी खांसी जल्द से जल्द ठीक हो जाएगी। दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और जरूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का फायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत